हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग देखने वाले हैं कि बाइक का अगला टायर नया लगने वाला है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये टीवीएस कंपनी का है। इसका साइज है 275/18। नया टायर लगाने के लिए पुराना टायर खोला जा रहा है, उसके बाद नया टायर फिट किया जाएगा। जब तक टायर खुल रहा है तब तक वीडियो को लाइक कर ले, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन ऑल पे सेट कर ले। देख सकते हैं फ्रेंड्स, नया टायर फिट हो रहा है। जब तक टायर फिट हो रहा तब तक वीडियो को लाइक कर ले, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन ऑल पे सेट कर ले। वैसे ही ठीक रहता है।